अनार देखें माशाल्लाह से, अंगूर की बेल, सब पौधे धुल गए, मिट्टी उतर गई। अमरूद देखें लगे हुए आपको नज़र आ रहे होंगे, छोटे छोटे। चीकू देखें, ऐसी करौंदा देखें। आगे आगे आ जाए, आपको इधर दिखाता हूँ। ये देखें करौंदा जी, बेलें देखें कैसे पौधे, हल्की हल्की हवा चल रही है साथ में। ये मीठा काफ़ी फल लगे थे लेकिन गिर गए थे, सिर्फ एक बचा। ये नज़र आ रहा होगा आपको, ये सिर्फ एक दाना बचा। बाकी देखें ये कैसे पुदीना लगा हुआ है। ज़बरदस्त व्यू है। इधर से दिखाता हूँ करौंदे का फल, कितना ज़बरदस्त। करौंदे का फल देखिए माशाल्लाह से, माशाल्लाह कितना खूबसूरत व्यू है इसका। और ग्रास देखें, फालसा भी है। बारिश ज़्यादा है इसलिए इतनी वीडियो काफ़ी है। अनार देखें।